अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैलाश रेड्डी और RFID गुरु के नाम से मैं जाना चाहता हूँ। आज मैं एक आपको टैग इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ जो कि EAS और RFID टैग है। EAS मीन्स ऐसे टैग जो कि एज अ एंटी थेफ्ट यूज़ होते हैं, जो मोस्टली सब शॉपिंग मॉल्स के अंदर लगाए गए होते हैं गारमेंट्स के ऊपर। तो ये टैग दोनों काम करेगा, आपका RFID के लिए भी काम करेगा और आपके एंटी थेफ्ट के लिए भी काम करेगा, और इससे आप अपनी इन्वेंट्री रियल टाइम मैनेजमेंट देख सकते हैं। थैंक यू।